हेलो फ्रेंड्स, ललित टेक्निकल एक्सपेरिमेंट में आपका स्वागत है। क्या आपका ट्रांसफार्मर की हमिंग की आवाज़ अधिक करता है तो आप उसे किस प्रकार से कम कर सकते हैं, इसी टॉपिक में आज वीडियो बनाने वाला हूं। चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ कि किस प्रकार से कितनी आवाज़ कर रहा है। देख सकते हैं मैं इसमें वायर कनेक्ट कर दे रहा हूँ और इसको डायरेक्ट ही AC करंट में लगा दे रहा हूँ। तो गाइस आपने देखा कि किस प्रकार से हमिंग कर रहा है। अब सबसे पहले हमें करना क्या होगा कि इसके बाहर वाली बॉडी को निकाल लेना है। इस प्रकार से गाइस हमने निकाल लिया है। अब करना क्या है कि जो देख सकते हैं आई कोर है जो इसमें, तो इसके जो बीच में कितना ज़्यादा गैप हो गया है, इसी की वजह से ये आवाज़ कर रहा है। देख सकते इसी गैप को हमें कम करना है। अब वो करना कैसे है ये भी वीडियो में देख लेते हैं। देख सकते हैं सबसे पहले हमें एमसील लेनी होगी। जी हाँ गाइस, हमें एमसील की सहायता से इसको कम करने हैं। अब करना कैसे है वो पूरा प्रोसेस देखेंगे। चारों ओर से हम इसको लगा लेंगे एमसील को। देख सकते हैं एमसील को सबसे पहले इस प्रकार से निकाल लेना है। देख सकते हैं दो आते हैं इसमें और उसे इस प्रकार से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं गाइस हमने मिक्स कर दिया है। अब हमें इसमें अप्लाई करना है। कुछ इस प्रकार से हमें लगाना होगा। देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे ढंग से लगाएंगे। कुछ इस प्रकार से हमने इसके चारों ओर से इसको अप्लाई कर लिया है। देख सकते हैं और बिल्कुल सूखने देना है इसको। देख सकते हैं चारों ओर से हमने इसको अप्लाई कर लिया है। अब हम आपको इसकी टेस्टिंग भी कराकर दिखाएंगे कि ये अब कितनी हमिंग कर रहा है। देख सकते हैं गाइस प्रॉपर एकदम प्लेन लग रहा है। आपको इसी प्रकार से करना है। अब आपको इसकी टेस्टिंग कराकर दिखाता हूँ। आपको इसकी वोल्टेज भी चेक करा के दिखाता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना हो। देख सकते हैं कि वर्क कर रहा है। देख सकते हैं 11 वोल्टेज दिखा रहा है। इसका अर्थ है ट्रांसफार्मर इस समय वर्किंग कंडीशन में है और बिल्कुल हमिंग नहीं कर रहा है। देख सकते हैं। अब हम इसके बाहर वाले पार्ट्स को लगा देते हैं। तो गाइस इसी प्रकार से आप भी अपने ट्रांसफार्मर की जो आवाज़ है उसको बिल्कुल ही कम कर सकते हैं और आपको कोई भी इरिटेशन नहीं होने वाली है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये जुगाड़ पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए। और आप ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।